अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं असगर अली ऑनलाइन यूट्यूब चैनल। आज हम आपके लिए जो वीडियोज़ लाए हैं वो है अपने मोबाइल को रिमोट कंट्रोल में तब्दील करना। तो सबसे पहले आपने इसको ओपन कर लेना है, गेट स्टार्टेड पे ऑन करना है, उसके बाद स्टार्ट पे ऑन करना है, उसके बाद ऑल यूनिवर्सल आप देख सकते हैं यहाँ पे टीवी का है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ओके करेंगे, फिर ओके करेंगे, थोड़ा सा वेट। ओके उसके बाद आप देख सकते हैं ये फर्स्ट ऑफ चैनल हो गया, ये आगे हो गया, ये आवाज़ वाला हो गया। उसके बाद मोड में कर सकते हैं, उसके बाद पावर ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद होम पेज पे आ सकते हैं, बैक, सोनी, तोशिबा, सैमसंग, फिलिप्स, बीपीएल, वाटसन, टीसीएल, एलजी, बहुत से टीवी इसमें इंटर हुए हैं। उसके बाद बैक आते हैं, बैक आने के बाद ये सेट ऑफ बॉक्स है, मोटरोला बॉक्स है। उसके बाद डायरेक्ट टीवी है, काफ़ी वेरिएशन इसमें पाएंगे। एसी का भी आप कर सकते हैं। उसके बाद डीवीडी प्लेयर का भी कर सकते हैं आप। उसके बाद गेम कंट्रोलर भी है इसमें, जो आप टीवी में खेल सकते हो, वो भी पाया जाता है। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, डाउनलोड करें, उसे इस्तेमाल करें। यहाँ पे सेटिंग भी है, आप जो भी मॉडल यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं वो उस मॉडल का रिमोट कंट्रोल चेंज हो जाएगा। तो बहुत ही मज़े की एप्लीकेशन है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, असगर अली ऑनलाइन चैनल को, ताकि हम आपके लिए हर रोज़ नई वीडियोस लाते रहें।